चाइना इस समय भयंकर बाढ़ से जूझ रहा है, लेकिन कुछ लोग अभी भी सोशल मीडिया पर चीन की तारीफ में वीडियो डाल रहे हैं। देखो उन्होंने क्या बना लिया, और भारत में तो बस पाखंड है। हकीकत यह है कि बीजिंग के 130 गांव में बिजली नहीं है, 30 से ज्यादा सड़कें बह चुकी है, करीब 1 लाख लोग बेघर हो गए हैं और 40 से ज्यादा लोग डिलीट हो चुके हैं। साल भर की बारिश कुछ ही दिनों में हो गई, जिससे सब कुछ तहस नहस हो गया। प्रकृति जब अपना रौद्र रूप दिखाती है तो कोई भी देश उससे नहीं बच सकता, चाहे वो चीन जैसा ताकतवर क्यों ना हो। भारत और चीन में एक फर्क ये भी है, वहां ना विपक्ष ना पीआईएल दाखिल करने वाला एनजीओ, इसलिए काम तेजी से होते हैं और सरकार जैसा चाहते हैं वैसे फैसले लेती है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि वहां सब परफेक्ट है। आपदाओं के समय सच्चाई सामने आ ही जाती है।